हेलो, गुड मॉर्निंग एफआई बीकॉम स्टूडेंट्स। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। बिलेटेड हैप्पी दसरा ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग बिलेटेड। हाँ, थैंक यू। शैल वी स्टार्ट? यस मैम। व्हिच वाज द लास्ट पॉइंट मैम? लास्ट पॉइंट डोमेस्टिक वायलेंस टाइप्स ऑफ, वो खत्म हो गया। Yes, ma'am. कौन सा स्लाइड था? स्लाइड नंबर याद है? स्लाइड नंबर कौन सा था? Taking women's being violence against women. ओके। ये वाला था कॉन्स्टिट्यूशनल, ये वाला था। हाँ, याद आया। चलो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, लीगल रेमेडीज देखा था पिछली बार। नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज, दिस इज लीगल रेमेडीज। ओके, लीगल प्रोविजन इन द पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड बिटवीन 1956 द नंबर ऑफ लॉज हैव बीन पास। ये हो चुका है ना शायद, बहुत सारे एक्ट पास हुए थे, मैंने ऐसा कुछ एक्सप्लेन किया था। ये हो चुका है ना? ये हो चुका है कि नहीं हो चुका है? यस और नो? आई थिंक इट इज डन। यस मैम। ओके, द नेक्स्ट पॉइंट इज सोशल रेमेडीज टू वुमेन्स प्रॉब्लम दैट ड्यू टू सोशल कंडीशन द इकोनॉमिक इम्बैलेंसेस एंड रिलीजियस इन्फ्लुएंसेस वुमेन हैव बिकम द सेकेंड क्लास सिटीजन्स। एज वी नो दैट इन आवर पैट्रियार्कल सोसाइटी दैट मेल इज डोमिनेंट and the most important is given to male. So that's why that it is obvious that secondary status is given to women. Now we will see the next slide. Next point, awareness of the right. Today the real need is to educate the women their legal rights and provide them the power to enforce the such rights. The survey of 46 colleges across Mumbai and New Delhi that Aksharas, the women's NGO, found that over 60% of college girls face sexual harassment. In spite of this, only 10% of the survey institution fails to deal with its complaints. Here, that rights are given to you. That it means that the rights are given to women. But really, women are aware of these rights? No. In the reality, here one example is given that Akshara is one institution and that is NGO. NGO means non-government organization. It is working for the women's right. It is working for the women's problem. Okay, that one survey is done. We can find here that overall 60% of colleges of Mumbai and New Delhi, that most probably the girls are sexually harassed, but they have given the right, but they are not utilizing the right properly or in the right or in the proper manner. Most of the girls remain silent. Here it is said that only 10% that girls have a courage and they have a complaint or they are going to deal with the complaint. Otherwise they remain silent. Do you understand? समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? फिर से आया मैम। आया आया। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, विमेन फ्रेंडली इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉज बाय कोर्ट। लॉज आर द इंटरप्रिटेड इन द फेवर ऑफ फीमेल्स। दिस इज हैपनिंग एट द लेवल ऑफ द हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट एज वेल एज सुप्रीम कोर्ट। फॉर एग्जाम्पल, ऑन द मे 2017 the Supreme Court confined the death penalty for all four accused in Nirbhaya gang rape case of 2012. On the 28th April 2000, I think it is not seen here, the Supreme Court said that if testing violates a woman's fundamental right to live with the dignity. Here one act or one law is also passed, that as we know already that Nirbhaya gang rape. Okay, all of us, we know about the Nirbhaya. Okay, she was raped by four
males, and after onwards there are so many. No, after onwards there is so much time, and that the they are punishable. Okay, after I think 7 to 8 years old. Sorry, not 8 years old, but 7 to 8 years after. So here it is said that you teasing. कि जे हम छेड़खानी की बात करते हैं, छेड़छाड़ी की बात करते हैं कि लड़कियों को छेड़ा जाता है, तो उसके लिए भी एक यहाँ पे लॉ पास किया गया है जो 28 अप्रैल को, शायद यहाँ पे मुझे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, तो पर्टिकुलर ईयर में ईव टीजिंग के लिए भी वहाँ पे एक लॉ पास किया कि जो लड़कियों को छेड़ते हैं तो उनके लिए भी एक पनिशमेंट के तौर पर एक कायदा कानून बनाया गया है. समझ में आया? डू अंडरस्टैंड? Yes, ma'am. Understand? Okay. Next point. आगे का point देखते हैं. Next point is role of women's organization. The women's organization have played the supportive role. For example, Dilasa. ये नाम याद रखिए. आपको जो बीच-बीच में example दिया जाते हैं. Dilasa offers the medical counseling and the legal services as well as the temporary shelter to victims the demerit abuse and the Vithal Salyan has unwed mother. Here are the two organizations names are given. That first is Dilasa and dusra hai Vithal Salyan. To ye jo organization hai ye dono hi NGO hai, hum bolte hain non government organization, jisko hum private bol sakte hain, okay, in other manner. To Dilasa offers the counseling and legal services of the particular victim of the domestic violence of women. Okay, समझ में आया कि जो Dilasa है, ये Dilasa जो organization है वो किसके लिए काम करते हैं, कि for example medical facility वहाँ पे किया जाता है, medical counseling वहाँ पे किया जाता है, legal services वहाँ पे ज़्यादातर महिलाओं के लिए बनाया गया तो महिलाओं को दी जाती है वहाँ पे. फॉर एग्जांपल डोमेस्टिक वायलेंस से जो हैरेस है या उनको कुछ तकलीफ हुई है तो उनके लिए, और जो उसका विक्टिम बन चुके डोमेस्टिक वायलेंस के लिए या अब्यूज हो किए गए, रेप किया गया है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे उनके लिए ये जगह ओपन है. डू अंडरस्टैंड? समझ में आया? Dilasa, अगर आपको पूछा जाए फिल इन द ब्लैंक्स में या एमसीक्यू में पूछा जाए तो आपको ये क्वेश्चन मीन्स आपको ये पता होना चाहिए. ओके, आगे का बता दूं कि Vithal Salyan हैज द अनवेड मदर, कि जो हम बोलते हैं कि अनवेड मदर में जब तक अब किसी लड़की की शादी नहीं हुई है और उसके पहले वो माँ बन गए. ओके, फॉर एग्जाम्पल अफेयर्स में, तो उसकी वजह से भी ये Vithal Salyan है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उन बच्चों के लिए, उन मदर के लिए काम करता है. दूसरा है असिस्टेंट टू द विक्टिम्स ऑफ द रेप. द नेशन वाइड स्टडी रिवील्स दैट द विक्टिम्स ऑफ सेक्सुअल अब्यूज आर बिगिनिंग टू फाइट बैक. फॉर एग्जांपल इन मुर्शिदाबाद वेस्ट बंगाल 3 अपर कास्ट मैन रेप 23 ईयर ओल्ड वुमेन इन फ्रंट ऑफ हर चिल्ड्रन. इन द रिटेलिएशन द वुमेन ऑफ रानोस फिश community spread rotten fish outside the house of her elite on her attacker daily basis. So here that one example is given there. For example, that victims of the rape, the women who are the victims of the rape, for them that one example is given. Whenever this kind of incidents happen with them, they have to deal with the complaints. It doesn't mean means they have done the wrong work. The wrong work who is doing? They are just moving outside, and those who have not done, they are sitting in the house. They are sitting inside the house. तो उसका मतलब क्या हुआ कि ज़्यादातर जब भी रेप होता है तो लड़कियाँ होती है या महिलाएं होते हैं वो सेमी वहीं से होते हैं, उसकी वजह से उनको घर में ही बिठा दिया जाता है. किसी को बात पता नहीं चले कि समाज वाले क्या कहेंगे या लोग क्या कहेंगे या आजू बाजू वाले आसपास वाले क्या कहेंगे, इसकी डर की वजह से उसको घर में ही रखा जाता है और जो रोहित करते हैं वो खुलेआम घूमता रहता है. यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया कि मुर्शिदाबाद में वेस्ट बंगाल में जो 3 अपर क्लास के जो हम बोलते हैं कि लड़के थे, उन्होंने 23 ईयर ओल्ड रानू पे
रेप किया था उसके बच्चों के सामने. ओके, तो मीन्स वो मैरिड गर्ल थी, उसके बच्चों के सामने उन्होंने रेप किया. तो फिर उनकी कम्युनिटी ने क्या किया कि जो रानू की कम्युनिटी थी, देयर कम्युनिटी इज कॉलन मीन्स फिशिंग जो हम करते हैं उसका बात, उनकी कम्युनिटी ने क्या किया, तो उन्होंने रोटन, रोटन मीन्स सड़ा हुआ. तो रानू की कम्युनिटी ने उनका बदला लेने के लिए, रानू से मीन्स रानू के साथ जिसने गलत किया उसके बदला लेने के लिए उन्होंने क्या किया, दे स्प्रेड द रोटन फिश आउटसाइड द हाउस ऑफ हर एलेज अटैकर, कि डेली बेसिस पे, कि जहाँ पे वो जैसे फिश बेचने वाले जाते हैं, तो उन्होंने क्या किया कि उसके घर के आसपास जिन्होंने रेप किया था उसके घर पे, घर के आसपास उन्होंने सड़ा हुआ फिश डालने के फिश डालना शुरू कर दिया. दैट आगे देखते आगे क्या होता है, स्टेट द फिश वॉज ऑल्सो डम्प नियर द पुलिस स्टेशन बिकॉज द पुलिस रिफ्यूज टू द लॉन्च द केस. और उसके बाद कि जब उन्होंने कंप्लेन किया था रानू के लिए तो पुलिस ने भी ये केस हाथ में नहीं लिया था. तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, उसकी जो फिश कम्युनिटी थी, उसके हम बोलते कोलन, जो कोलन कम्युनिटी थी, उन्होंने क्या किया कि पुलिस स्टेशन के आसपास भी जो डंप एरिया होते हैं, कि डंपिंग आपको शायद पता होगा डंपिंग एरिया कैसे होते हैं, कि जहाँ पे कचरा कूड़ा डाला जाता है, तो वहाँ पे भी हमको जब सबको पता है कि फिश का कैसा स्मेल आता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल वो फ्रेश है तो भी उसका स्मेल आता है, वो सड़ा हुआ है तो उसका ज़्यादा स्मेल आता है. तो जब वो पुलिस में कंप्लेन लगाने गए थे तो पुलिस ने भी ये केस हाथ में नहीं लिया, क्योंकि वो अपर क्लास के थे तीन लड़के और उनके दबाव के नीचे पुलिस ने केस हाथ में नहीं लिया था. तो फिर जो रानू की कम्युनिटी थी उन्होंने भी पुलिस स्टेशन के आसपास भी जो डंपिंग एरिया था वहाँ पे फिश डालने की कोशिश की, फिश डालना शुरू कर दिया था कि शायद उनको पता चले और ये केस हाथ में ले ले पुलिस वाले. डू यू अंडरस्टैंड? Do you understand? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Aage ka dekhte hain. Assistant to the single girl child. The Union Ministry of Union Ministry of Human Resource Development has decided to waive the fees and give a school to all girls from single child families until the postgraduate. So, Union Ministry of Human Resource Development ne kya tha kiya? कि अब जो सिंगल गर्ल चाइल्ड है, कि जिसके माता पिता को लड़का नहीं है, वो एक ही लड़की है, तो उसका जो पढ़ाई का जो खर्चा होगा उसमें वो मदद करेंगे. कि जब से मीन्स नर्सरी से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन का उसका जो खर्चा होगा, तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट उसका खर्चा उठा सकते हैं. सिंगल गर्ल चाइल्ड की बात कर रही हूँ, जिसकी माता पिता के पास एक ही लड़की है, जिसको एक ही लड़की है उसकी बात कर रहे हैं. समझ में आया? समझ में आया? यस और नो? यस मैम. ओके मैम. यस मैम. आगे का देखते हैं. हेल्प बाय एजुकेशन इन द फॉरेस्टिंग सॉरी हेल्प बाय एजुकेशन इन द फॉस्टरिंग इक्वालिटी बिटवीन द सेक्सेस. द school customs such as thread the ceremonies for the boys encourage inequality among the sexes. Some schools in Maharashtra have been performing munja or upnayan ceremonies for boys as well as janan prabodhini. That Pune based institution has been conducting upnayan ceremonies for boys as well as girls. Okay, do you heard the word munja? Munja aikla asel apan marathi मुंज वर्ड ऐकलाय? मुंज. यस मॅम. ब्राह्मण समाजामध्ये ब्राह्मीण कास असतात, ब्राह्मीण कास असते त्याच्यामध्ये हे मुंज वगैरे केलं जातं. शायद ये मुस्लिम कम्युनिटी को पता नहीं होगा. मुंज मीन्स उसको क्या बोलते कि जब लड़का छोटा होता है या उसके बाल कटवा देते उसको एक विधि बोलते, तो जिसको हम हिंदू में उसको मुंज बोलते हैं. समझ में आ रहा है बाकी के बच्चों को? बाकी के बच्चों को समझ में आ रहा है मैक वगैरह? यस मैम. ओके. दूसरा है उपनयन. उपनयन किसको बोलते हैं? उपनयन किसको बोलते हैं? उपनयन भी मुंजे का नाम ही है. उपनयन में हम जैसे बोलते हैं ना कि ब्राह्मण में जैसे पर्टिकुलर, जैसे फॉर एग्जांपल हमारी हिंदू कास्ट में आपको पता होगा कि नामकरण विधि रखा जाता है. बच्चा पैदा होने के बाद बच्चे का जब नाम रखा जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? एक एक हर एक संस्कार, 16 टाइप के संस्कार हमारे हिंदू धर्म में बताए गए हैं.
जो एक शादी होती है वो भी एक संस्कार है, जब नाम रखा जाता है वो भी एक संस्कार है, जो मुंज किया जाता है, उपनयन किया जाता है वो भी एक संस्कार है. ओके फिर जो हम बोलते हैं कि कस्टम्स, जो फॉर एग्जांपल अगर घर में कोई गुजर रहा है तो उसको भी विधि से हम करते हैं तो उसको भी एक संस्कार बोलते हैं. तो इसके 16 टाइप के संस्कार है. तो ये जो कुछ कुल में कि हम बोलते हैं कि जब मुंज और उपनयन किया जाता है बच्चों का तो सिर्फ लड़कों का ही किया जाता है, लेकिन महाराष्ट्र में कोई एक ऐसे स्कूल है कि जहाँ पे लड़कियों का भी मुंज मीन्स लड़कियों के भी बाल कटवाए जाते हैं, सिर्फ लड़कों के नहीं. तो मुंज सिर्फ लड़कों के नहीं होती है, लड़की को भी लड़की के भी होती है. समझ में आ रहा है पॉइंट? उपनयन सेरेमनीज. ओके आपने शायद तिरुपति बालाजी का नाम सुना है, तिरुपति बालाजी? हाँ मैम. तिरुपति बालाजी का नाम? हाँ. तो वहाँ पे जब जाते हैं सब लोग प्रार्थना वगैरह करते हैं, दर्शन वगैरह करते हैं, तो उसके बाद बाल वहाँ पे भी देखते हैं, शायद आपने सुना होगा लोग बाल देते हैं. ओके तो मोस्ट प्रॉब्ली हमको जेंट्स दिखा देते हैं, मेल दिखा देते हैं, लेकिन कुछ हमें ऐसा भी दिखा देता है कि लड़कियां भी वहाँ बाल कटवाती है, जो महिला होती है. कि फॉर एग्जांपल जो महिला है तो उसके लिए अपने बाल कम हो या ज्यादा हो तो उसके लिए कैसा, हम बोलते हैं कि बाल सर पे होना एक अपना आभूषण या ज्वेलरी माना जाता है फॉर फीमेल. ओके इट इज अ ज्वेलरी और समथिंग व्हाट वी कैन इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर वीमेन. ओके डू अंडरस्टैंड? तो बाल कटवाने के लिए भी ज्यादा हम बोलते हैं गर्ल्स लगते हैं. तो अगर आपको बोल दे कि चलो आपके बाल कट देने हैं तो आप क्विकली रेडी हो जाएंगे, क्विकली रेडी हो जाएंगे? नहीं नहीं ना, उसके लिए गर्ल्स लगता है, उसके लिए आपका मनोबल लगना है कि हाँ अभी मुझे बाल कटवाने हैं. तो बाल कटवाने मीन्स पूरा मुंज, मीन्स पूरा हम बोलते हैं कि एक भी बाल सर पे नहीं, उसको हम मुंज बोलते हैं, उपनयन बोलते हैं. तो ऐसा लड़कियों के लिए भी होता है. ओके समझ में आया? समझ में आया? यस मैम. ओके यस मैम. इतना ढीला ढीला आवाज क्यों आ रहा है? हाँ सेलिब्रेशन के बाद तो आप फ्रेश होना चाहिए ना, सब बच्चे फ्रेश होने चाहिए. ओके नेक्स्ट पॉइंट, हेल्पलाइन फॉर द सेक्सुअल हैरेसमेंट विक्टिम्स. अक्षरा द वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन हैज जॉइंड हैंड्स विद द थाने पुलिस स्टेशन और थाने पुलिस स्पेशल सेल फॉर वीमेन और 24 हेल्पलाइन. जैसे हमने अभी मैंने आपको बताया कि अक्षरा जो एक एनजीओ ऑर्गेनाइजेशन है कि जो विक्टिम्स हैं, कि जो महिलाओं पे रेप किया जाता है या कुछ भी प्रकार का उनको अब्यूज किया जाता है, किसी टाइप से अब्यूज किया जाता है, तो उसके लिए महिलाओं को वो मदद करने की कोशिश करती है. तो दूसरा यहाँ पे एक और पॉइंट दिया है कि जो अक्षरा है तो थाने पुलिस, आपने शायद सुना होगा थाने पुलिस. ओके तो थाने एक पर्टिकुलर जो एरिया आता है तो वहाँ पे भी वो अपने इस थाने पुलिस में एनजीओ की भूमिका या हम बोलते हैं उसकी जिम्मेदारी वो निभा रही है. कि फॉर एग्जांपल कोई भी केस आता है उनके वहाँ पे तो वो शायद इन्फॉर्म करते हैं पुलिस थाने में कि यहाँ पे ऐसा ऐसा केस आया है कि उसकी जो हम बोलते हैं कि अटैकर है कि जिसने रेप किया है उसको ज़्यादा से जल्दी पुलिस पकड़ सके. समझ में आया? yes, समझ में. ओके आगे का देखते हैं. रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन टू सेव द गर्ल चाइल्ड ऑन द 3rd January SGPC शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी डिक्लेयर द क्रूसेड अगेंस्ट फीमेल फोर्टिसाइड बाय कॉलिंग फॉर समाज द चेतना लहर दैट अवेयरनेस कैंपेन एंड मौलाना खालिद रशीद लखनऊ नायब has issued the fatwa against female forticide. Okay, so most probably जब हम religion organization की बात करते हैं, okay, तो religion organization में एक यहाँ पे law pass किया गया है कि वो 3rd January में, कौन से साल में यहाँ पे मुझे दिख नहीं रहे हैं, लेकिन आपको बाद में दिखेगा कि SGPC तो शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी, उन्होंने डिक्लेयर किया है कि जो समाज, हम बोलते हैं ना समाज चेतना लहर, कि जो फीमेल फोर्टिसाइड मीन्स हमने बोलते हैं कि लड़कियों का जो हम बोलते हैं कि गर्भपात या अबॉर्शन करवा देते हैं, उसके लिए ये रिलीजियस इंस्टीट्यूशन भी वहाँ पे काम कर रही है.
कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लड़कियों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए गुरु द्वारा, शिरोमणि गुरु द्वारा प्रबंधक कमेटी वहां पे काम कर रही है। और दूसरा कि मौलाना खालिद रशीद कि जो लखनऊ के नायक हैं, उन्होंने भी एक फतवा उन्होंने एक पेश किया है कि हाँ फीमेल फोर्टिसाइड नहीं होना चाहिए, लड़कियों को अबॉर्शन नहीं करवाना चाहिए। डू यू अंडरस्टैंड? यस मैम। ओके, नाम याद रखना, आपको नाम याद रखना है। दूसरा है एनलाइटन अप्रोच बाय बिजनेस एंड इंडस्ट्री। सम ऑर्गेनाइजेशन परमिटिंग द न्यू पेरेंट्स टू वर्क फ्रॉम होम और द पार्ट ऑफ बेसिस। ओके, तो जब हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से महिलाओं को मदद कर सकता है, तो उसका एक पॉइंट यहाँ पे दिया गया है कि आपको शायद पता होगा कि जो गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते, जो महिलाएं गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, उनको मैटरनिटी रिलीफ, शायद पता होगा आपको मैटरनिटी रिलीफ दिया जाता है। यस और नो, याद है, कुछ है पता आपको? यस मैम। कि फॉर एग्जांपल गर्भवती महिला है तो जितने मीन्स उनको मैटरनिटी रिलीफ दिया जाता है, सैलरी उनका चालू रहते हैं, मैटरनिटी रिलीफ दिया जाता है, या कभी कभी उनको ऐसा होता है कि घर में से ही काम करने के लिए बोला जाता है। सो ऑर्गेनाइजेशन इस तरह से वहाँ पे काम करती है। डू अंडरस्टैंड? ये सिंपल वाला पॉइंट आपको जल्दी से समझ में आ जाएगा। आगे का पॉइंट देखते हैं, चेंजिंग द सोशल एटीट्यूड टूवर्ड्स गर्ल चाइल्ड। फॉर दिस पर्पज द गर्ल गिफ्ट बास्केट वॉज लॉन्च इन डिसम्बर 2012 इन सम, यहाँ पे दिख नहीं रहे हैं, सम अक्रॉस द मुंबई द बर्थ गर्ल चाइल्ड इज सेलिब्रेटेड विद द गिफ्ट बास्केट कंटेनिंग द यूजफुल आर्टिकल फॉर द चाइल्ड एंड द मदर। ओके, सो हमारा जो समाज का सोचने का जरिया है महिलाओं के प्रति, वो अभी भी बदला नहीं है। तो बहुत सारी जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको, मैंने आपको बहुत सारी ऐसे फिल्म का नाम भी दिया था कि पंगा है, कि फॉर एग्जाम्पल दूसरा है दंगल है, ऐसी बहुत सारी। फिर दूसरी एक फिल्म थी कि जिसमें हम बोलते कि तापसी मेनू, और दूसरी हम दूसरी एक कौन सी फिल्म थी जो दो महिलाएं होती है बूढ़ी औरत, उनका एक स्टोरी बताया गया है। कौन सा है फिल्म का नाम, शायद आपने देखी हो, मैंने नहीं देखी है, लेकिन उसके टाइटल पे से पता चला कि यहाँ पे महिलाओं की स्थिति क्या हो सकती है। नाम याद है आपको, देखिए आपने फिल्म, देखिए? नहीं मैम। ओके, अगर मुझे नाम याद आएगा तो मैं आपको नाम जरूर बताऊंगी। तो यहाँ पे एक फिर भी यहाँ पे एक लॉ पास हुआ है, तो देखिए गर्ल गिफ्ट बास्केट नाम क्या था, दो महिलाएं वहां पे दिखाई गई हैं जो बूढ़ी होने के बाद, हाँ सांड की आंख, सांड की आंख। सो ये फिल्म देखने के बाद हमको पता चला कि सही में महिलाओं की सिचुएशन क्या है। दूसरा एक अच्छा फिल्म था पैडमैन, आपने देखा होगा शायद पैडमैन, ये भी अच्छी एक फिल्म है। हाँ, तो उसमें महिलाओं की सिचुएशन क्या है आपको बताई गई है। ओके, द गर्ल गिफ्ट गर्ल गिफ्ट बास्केट, ये एक्ट लॉन्च हुआ था, कब हुआ था, अभी रिसेंट टाइम में, तो 2012 को दिसंबर में। और उसमें बताया गया कि जैसे मोस्ट प्रोबली द पेरेंट्स थिंक दैट, और इन सम पार्ट ऑफ द इंडिया और पर्टिकुलरली इन विलेज एरिया दैट बैकवर्ड एरिया दैट गर्ल्स आर कंसिडर एज अ बर्डन, अगर लड़की पैदा हो गई तो उसको बर्डन के नाम से, या बर्डन के नाम से नहीं पर बोझ की तरह उसको देखा जाता है। लड़की पैदा होना तो एक अच्छी बात है, क्योंकि जैसे मैंने आपको पिछली बार भी बताया था कि हिंदू धर्म में लड़की को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। तो कुछ कुछ लोगों की सोच नहीं बदली अभी भी, तो उसको बदलने के लिए ये, आपको ये पता था कि गर्ल गिफ्ट बास्केट क्या है, कि या कभी लॉन्च हुआ था, आपको शायद ये एग्जाम्पल भी नहीं पता होंगे। तो उसको लेकर, लड़की को लेकर, लड़की और लड़की की माँ को लेकर भी वहाँ पे एक आर्टिकल लिखा गया था, अगर लड़की नहीं होती तो आप जन्म कहाँ से लेते हैं, तो दैट इज द रीजन। समझ में आया, नारी yes, नहीं होती तो नर कहाँ से आता, मतलब बताया। नेक्स्ट पॉइंट इज हेल्प बाय एनलाइटन मैन। पी के अहमद कुट्टी मौलवी द
Kerala imam defined the protest and announced that the women will allowed to pray in the mosque at any time they closed, not just during Ramzan. The imam asserted that the equality between the gender is not a question in the Quran. Sunni Sangrapur temple is Ahmedabad district allowed to enter in this temple from the 8th April. So here some restrictions are given or some restrictions put on the women to enter in the mosque or to enter in the temple. After onwards some law passed and it has been removed from the society. So here one example is given. Ahmed Kuti Maulvi apne naam shayad suna nahi hoga, lekin imam matlab kya, imam ka matlab kya hota hai, imam ka matlab kya hota hai? जो मुस्लिम कम्युनिटी के बच्चे अभी सुन रहे हैं उनको पता होगा इमाम का मतलब क्या होता है. इमाम का मतलब क्या होता है? नमाज पढ़ाते हैं वो. ओके, तो ये एक मौलवी या हम उसको बोल उनको बोल सकते हैं कि प्रिस्ट. ओके, तो जो नमाज पढ़ाते हैं उन्होंने क्या जाहिर किया था कि सिर्फ मोस्ट प्रॉब्ली मैंने जब भी देखा है कि जो नमाज पढ़ने जाते हैं तो ज्यादातर मेल वहाँ पे होते हैं, मुझे कोई एक औरत वहाँ पे नहीं दिखाई देती हमारे दापोली में भी. तो उन्होंने क्या किया था कि सिर्फ रमजान के दौरान ही महिलाएं आ सकती, ऐसा कुछ नहीं है. कुरान में कहीं पे भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं लिखा है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं लिखा है. फिर भी कुछ जो हम बोलते कि कुछ आर्ट लॉज हमने खुद बना दिए. हाँ, लड़कियां वहाँ पे नहीं जा सकती, लड़कियां यहाँ पे नहीं जा सकती. तो लड़कियां मुझे मस्जिद में भी नहीं दिखा देती और मंदिर में भी नहीं दिखा देती, कुछ मंदिर में. ओके, तो उन्होंने एक फतवा या उन्होंने कुछ ऐसा प्रे किया था, उन्होंने बताया था कि ना कि रमजान के दौरान पर हर जगह मीन्स हर टाइम हर वक्त लड़कियां वहाँ पे महिलाएं वहाँ पे जा सकती है. डू अंडरस्टैंड? Do you understand? Yes, ma'am. Okay. दूसरा एक example दिया है कि आपने सनी शिंगणापुर, सनी शिंगणापुर ये नाम सुना है जो हिंदू है उन्होंने. हाँ, वहाँ पे एक बार बता फिर से. सनी शिंगणापुर हमारा हिंदू जो हिंदू लोगों का शनि देव का टेम्पल है जो अहमदाबाद में आया हुआ है. तो वहाँ पे भी जो शनि देव होते हैं ऐसी मान्यता है कि शनि देव के टेम्पल में उनके मंदिर में. ये किसका चल रहा है? सालिया अपना ऑडियो म्यूट कीजिए प्लीज. सालिया अंसारी, शनि शंगणापुर की वहाँ पे भी जो टेम्पल है शनिदेव का वहाँ पे महिलाएं नहीं जा सकती. तो उसके लिए भी एक एक्ट पास किया कि जो 8 अप्रैल को के पहले महिलाएं नहीं जा सकती थी लेकिन अभी महिलाएं वहाँ पे जा सकते. तो किसने बोला कि महिलाएं कहीं पे भी नहीं जा सकती? रिलीजियस टेम्पल हो या रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन हो तो महिलाएं हर जगह जा सकती है. डू अंडरस्टैंड? ओके, आगे का पॉइंट देखें. फाइट बाय इंडिविजुअल वीमेन. गौरी देवी who was gang the Gujars in Rajasthan continued to work for the upliftment of the till her murder in September 2011. So Vishaka helpline, Vishaka helpline ka naam suna hai? Vishaka helpline shayad nahi suna hoga. Suna hai ki nahi? Nahi. Okay. Fight by individual women. ओके, तो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया कि जो भौरी देवी थी राजस्थान में वो एक महिला पे वहाँ पे राजस्थान में बहुत सारे गैंग रेप मीन्स बहुत सारे पुरुषों ने मिलके उसके साथ रेप किया था. तो उसके साथ खड़े रहने वाले भौरी देवी के साथ खड़े रहने वाला कोई नहीं था. तो उसके टाइम में जब तक उसका हम बोले कि अपलिफ्टमेंट ऑफ द विमेन टिल हर मर्डर इन सितंबर 2011 जब तक उसको न्याय नहीं मिलना कि बाकी के लोगों ने आवाज़ उठाई थी लेकिन जब तक उसको न्याय नहीं मिला. और 2011 में वो गुजर भी गई थी कि जिसकी वजह से वहाँ पे एक इंस्टीट्यूशन वहाँ पे नहीं लेकिन एक इंस्टीट्यूशन वहाँ पे बनाया गया कि भौरी देवी के नाम के ऐसी बहुत सारी भौरी देवी हमें समाज में दिखाई देती है कि जो हमेशा
इन जो लोग उनके साथ घटिया या घिनौनी हरकत करते हैं तो उनके साथ लड़ने के लिए वो अकेली खड़ी रहती है। दूसरा बात है यहाँ पे दिखाएंगे कि इन May 2003 हाईली करेज एक्शंस वर दोज ऑफ फोर गर्ल्स टू ब्रेक ऑफ देयर वेडिंग बिकॉज द ग्रूम हैड डिमांडेड डाउरी। तो 2003 का एक यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है कि हार्डली द वीमेन्स हैव व करेज टू शो दैर करेज बिकॉज मोस्ट प्रोबेबली कैसा होता है कि हम बोलते हैं कि जो शादी का बंधन होता है, शादी होती है, उसको एक हम बंधन की तरह एक संस्कार की तरह हम मानते हैं, उसको निभाने की जिम्मेदारी दोनों की होती है। तो यहाँ पे चार महिलाएं ऐसी थी या चार लड़कियां ऐसी थी कि जिसने अपनी शादी तोड़ दी। क्यों तोड़ दी? क्योंकि जो हम बोलते हैं ग्रूम होता है या जो लड़का होता है उसने क्या किया था, दहेज, बहुत ही दहेज मांग रहा था कि जिसकी वजह से उन्होंने शादी ही तोड़ दी। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? यस मैम। यस मैम। बावरी देवी वाला समझ में आया? यस मैम। बावरी देवी वाला ओके। आपका फोन देखते हैं। अब ये न्यू क्वेश्चन है, पोर्ट्रेल ऑफ वीमेन इन इंडिया, हाईलाइट इनजस्टिस टू द वीमेन इन इंडिया। वीमेन सफर फ्रॉम मेनी सिचुएशन, फॉर एग्जाम्पल द प्रॉब्लम्स ऑफ डाउरी एंड डाउरी डेज, दे ट्रिपल तलाक टू द वीमेन एंड एंट्री ऑफ हिंदू वीमेन टू द सर्टेन टेम्पल्स एंड मुस्लिम वीमेन हैव सर्टेन इन द मॉस्क। बाय पब्लिशिंग इंटरव्यूज विद प्रोमिनेंट कम्युनिटी लीडर्स एंड इन्फ्लुएंशियस पॉलिटिशियंस एंड बाय एडिटोरियल्स द न्यूज पेपर कैन ओपिनियन फॉर्मेशन अगेंस्ट सच रॉन्ग प्रैक्टिसेस। Through the discussion, the television and the through broadcasting policies can be changed. तो जैसे हमने अभी आपको अगला मैंने पॉइंट बताया कि सनी शमीरापुर और मस्जिद में जाने के लिए महिलाओं को मस्जिद में नहीं नमाज पढ़ने दिए पढ़ने देने नहीं जाने देते, तो उसकी वजह से क्या होता है कि जैसे हम बोलते हैं कि पोर्ट्रेल ऑफ वीमेन इन मीडिया और इन इंडिया, तो उसका मतलब क्या कि समाज में महिलाओं की परिस्थिति क्या है, कि लोगों को ऐसा समझ में नहीं आता है या महिलाओं के साथ महिलाओं बहुत सारे प्रॉब्लम से फेस में गुजरती रहती है। कि फॉर एग्जांपल एक तो जब उसकी शादी हो जाती है तो सबसे पहले वो अपने माँ बाप का घर छोड़ देती है, अपनी जो स्वीट मेमोरीज होती हैं, अपनी सब यादें, अपने भाई बहन सबको छोड़ के वो दूसरे घर में चले जाते हैं, दूसरे घर के संस्कार अपना लेती हैं, उनके घर को अपना करके अपना करवा देती है। फिर भी कई जगह पे जैसे हम बोलते हैं डाउरी प्रॉब्लम्स हैं या डाउरी प्रॉब्लम्स की वजह से डाउरी डेथ भी दिखाई देता है, रेप दिखाई देता है या ट्रिपल तलाक, आपको शायद पता होगा मुस्लिम कम्युनिटी में तलाक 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 तीन बार बोल दिया तो महिलाओं को तलाक मिल जाता है, फिर द लाइफ इज रुइन। एंड सर्टेन इश्यूज रिलेटेड टू व्हाट वी कैन से दैट सर्टेन इश्यूज रिलेटेड टू द टू एंटर इनटू द टेंपल और टू एंटर इनटू द मॉस्क, तो इसकी वजह से जो एडिटर्स हैं, न्यूज़पेपर्स वाले हैं, इंटरव्यूअर्स हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, जो लीडर्स हैं, उन्होंने एक अपना हम बोलते कि ये सब कुछ जब उनके थ्रू दिखाया जाता है तो थोड़ा सा चेंज हमको यहाँ पे दिखाई देता है कि लोगों की सोच में थोड़ा सा दिखाई देता है। शायद आपको ये पता होगा कि अभी 370 की वजह से क्या हुआ, 370 एक्ट पास हुआ था, मोदी जी ने पास करवाया था, मोदी जी ने मीन सब ने मिलकर ये पास करवाया था, शायद आपको पता होगा, पता है कि नहीं पता है? 370 पता है कि नहीं पता है? यस और नो? यस मैम। हाँ तो नो मैम। नो, आपने न्यूज में नहीं देखा? आपने न्यूज में नहीं देखा वरुण? देखा है मैम। उसमें बताया था कि जो महिलाओं को हम बोलते हैं ना अभी जो तलाक की बात की उससे रिलेटेड है, तो एक ये कानून पास किया था जिसकी वजह से ये बैंड हो गया था कि आप तलाक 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 नहीं दे सकते, इस बार से आप किसी लड़की का लाइफ खराब नहीं कर सकते। तो ये जो रॉन्ग प्रैक्टिसेस है वो मीडिया के थ्रू दिखाए जाते हैं, न्यूज़पेपर के थ्रू, एडिटोरियल्स के थ्रू, आर्टिकल्स के थ्रू, पॉलिटिशियन के थ्रू दिखाई जाती हैं, तो जिसकी वजह से क्या होता है और ये सब ब्रॉडकास्ट होता है, तो जिसकी वजह से लोगों का देखने का जो जरिया है महिलाओं के प्रति वो थोड़ा सा सुधर जाए। अभी समझ में आया? यस मैम।
समझ में आया? यस मैम. ओके. यस मैम. यस मैम. दूसरा है इंस्पायर अदर वुमेन थ्रू एग्जांपल ऑफ हाई अचीवर्स बाय कैरियर ऑफ अचीवमेंट्स ऑफ सक्सेसफुल वुमेन सच एज इंदिरा नोई लेला शेट एंड अनु आगामी रिया कैन इंस्पायर द अदर वुमेन टू इम्प्रूव देयर स्टेटस. तो आगे का पॉइंट देखते हैं उसमें क्या बता रहे हैं. हाँ, तो इसमें बताया गया कि मोस्ट प्रोबेबली द वीमेन आर सप्रेस्ड. ओके, तो जब उनको ऐसी महिलाओं का जो आइडियल दिखाया जाए, ऐसी महिलाएं जो आइडियल है, जो अभी कुछ लेवल पे, हाई लेवल पे काम करे, उनकी इंस्पिरेशन लेके वो अपने जीवन में थोड़ा सा खुशी, थोड़ा सा चेंज वो ला सकते हैं. तो यहाँ पे एक इंदिरा नुई, लैला शेख और अनु आगा, ये तीन एग्जांपल दिए गए हैं कि जिसकी वजह से वो अपना लाइफ खुद थोड़ा सा चेंज कर सकती हैं. डू यू अंडरस्टैंड आपका ये पॉइंट है ना? यस मैम. यस मैम. इंदिरा नुई या लैला शेख, ये जो पॉइंट है ना, आपको थोड़ा उसका जो डिटेल है कि ये पॉइंट क्या कहने वाला है, उसका डिटेल हम कल देखेंगे. ओके, आगे का, अब तक का जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो ये जरा देखिए, स्क्रॉल कीजिए अपने मोबाइल पे कि कौन सा पॉइंट आपको समझ में नहीं आ रहा है. आपके मोबाइल स्क्रीन पे शायद दिख रहा होगा पूरा पीपीटी. जो पॉइंट समझ में नहीं आ रहे वो मुझे बताएं, मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करती हूँ. यहाँ तक मैं रुकती हूँ, लेकिन आप देखिए जरा कौन सा पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है. सभी देखेंगे. देख रहे हैं सभी? हेलो. यस मैम. देख रहे हैं? देखिए कौन सा पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है. और स्लाइड नंबर भी बताइए मुझे, तभी मुझे पता चलेगा, नहीं तो मुझे पता नहीं चलेगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है ना, बहुत सारे क्वेश्चन है, इसकी वजह से बोल रही हूँ. सभी समझ में आ रहे हैं? हाँ मैम. ओके, तो यहाँ पे रुकते हैं, कल मिलते हैं, ठीक है? दोपहर में मिलते हैं ईवीएस में, ठीक है, चलेगा? ओके मैम. ओके. और दूसरा एक बात बताना है, yes, जो भी अभी नवीन नए, अभी जो नए बच्चे शायद आ रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाएं. लेक्चर में 2 या 3 मिनट बाकी है, तब ज्वाइन होने की जरूरत नहीं है. आपको जब लेक्चर दिया जाता है, आपके पास आईडी पासवर्ड आ जाता है, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन होने की कोशिश कीजिए. 10 मिनट हम ऑलरेडी, मेरा 10 मिनट लेट होता है ना, ऑलरेडी लेट होता है मेरा. 10 बजे नहीं क्लास स्टार्ट करती मैं, 10:15 बजे क्लास स्टार्ट करती हूँ. तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाए तो आपको, आपके लिए फ़ायदा होगा. अभी 2 मिनट में बाकी है, फिर आप ज्वाइन होंगे तो उससे क्या फ़ायदा होगा. ओके, और वैसा अटेंडेंस भी नहीं लगेगा, ठीक है? ओके, चलो. Yes, ma'am. Have a nice day. रुकते हैं यहाँ पे. Yes, ma'am.